दोस्तों, जब हमारी नाक में अचानक गुदगुदी सी शुरू हो जाती है, फिर एक अचानक चुभने वाली खुजली आती है और अचानक से एक जोर का फोर्स लगता है जिसे छींक कहा जाता है। छींकना हमारे शरीर की एक जटिल शारीरिक प्रक्रिया है जिससे कि फेफड़े और अन्य आंतरिक अंगों को दूषित होने से बचाया जा सकता है। छींकना या जिसे मेडिकल भाषा में स्टर्न्यूटेशन कहते हैं, वो तब होती है जब सांस लेने के रास्ते में नाक के अंदर जो लाइंस होती है उनमें जलन होने लगती है। इससे श्लेष्मा में भी जलन होने लगता है जो कि हमारी तंत्रिका तंत्र को उत्तेजित कर देती है और हमारे दिमाग को छींक लेने के लिए एक संदेश भेजती है। छींक आना इंसान के शरीर की प्रोसेस का एक हिस्सा है। यह शरीर को स्वस्थ बनाए रखने में मदद करता है। जब नाक में कुछ प्रवेश कर जाता है तो दिमाग का एक भाग जो छींक का केंद्र या अनियंत्रित क्रियाओं के लिए उत्तरदायी होता है, इस हिस्से के द्वारा तेजी से सिग्नल भेजे जाते हैं जिसके कारण गला व मुंह कसकर बंद हो जाता है। इसी कारण हमें छींक आती है। आइए जानते हैं छींक से जुड़े कुछ ऐसी रोचक बातें या यूं कहे कि ज्ञान की बातें जिसे सुनकर आपको जरूर हैरानी होगी। इसलिए वीडियो को अंत तक जरूर देखना। नए व्यूवर चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब तो कर लो, साथ ही बगल की घंटी दबाकर ऑल पर क्लिक कर देना। दोस्तों, हमने छींक के बाद लोगों को गॉड ब्लेस यू कहते हुए सुना होगा, मगर ये जानकर शायद आपको बहुत हैरानी होगी कि छींक आपके स्वास्थ्य के लिए बहुत अच्छी है। छींकने से शरीर के हानिकारक जर्म बाहर निकलते हैं और यह प्रतिरोधी तंत्र की प्रक्रियाओं का जरूरी हिस्सा है। इसलिए सेहतमंद जीवन के लिए छींक का आना बहुत जरूरी है। इसलिए कभी भी आपको अगर छींक आए तो उसे रोकना मत। यदि आपको छींक आ रही है तो आपको नींद नहीं आ सकती, या यूं कहे कि जब आप सोते हैं तो छींक नहीं आ सकती, क्योंकि उस समय हमारी नसें आराम की अवस्था में होती है। आपके साथ ही छींक से जुड़ी नसों को भी आराम मिलता है। इसलिए कभी भी नींद के दौरान आपको छींक नहीं आ सकती। छींक एक ऐसी क्रिया है जिसके आने पर हमारे शरीर भी नियंत्रित नहीं कर सकता, क्योंकि इसकी गति बहुत तेज होती है। छींक की रफ्तार लगभग 100 मील प्रति घंटा तक हो सकती है। एक छींक के साथ ही लगभग 1 लाख जर्म वातावरण में मुक्त होते हैं। आपने ये तो सुना होगा कि धूप में रहने से स्किन डल हो जाती है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि धूप में ज्यादा रहने से छींक का आना भी एक सामान्य कारण है, या यूं कहे कि धूप में रहने से आपको छींक ज्यादा आ सकती है। जी हाँ, तेज धूप से छींक की नसें सक्रिय हो जाती है, जिससे धूप में चलते वक्त भी आपको छींक आती रहती है। कुछ लोगों की छींकने की आवाज बहुत तेज होती है, लेकिन आपको जानकर हैरानी होगी कि यह आवाज नाक से नहीं बल्कि मुंह से आती है। जब तेज से हवा का दबाव बाहर निकलता है तो हमारे मुंह से आछू की आवाज आती है, लेकिन ये आछू भाषा के हिसाब से अलग अलग होता है। फ्रेंच में इसे एटकम, इटालियन में इसे हप्सू, जापानी में इसे हाकुशोन और स्वीडिश में अड्जो कहते हैं, जबकि आछू इंग्लिश का शब्द है। शायद आपको ये बात अजीब लगे, लेकिन छींकने की वजह सेक्स भी हो सकता है। शोध की माने तो सेक्स के दौरान पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम सक्रिय हो जाता है, जिससे सेक्स के बाद कई बार कुछ लोगों को बहुत छींक आती है। कभी कभी आपको इतनी जोरदार छींक आती है कि आपका अंग अंग हिल जाता है और यह हमारे शरीर को भी महसूस होता है। छींकने के बाद ऐसा लगना लाजमी है, क्योंकि जब आप छींकते हैं तब आपके गले, डायफ्राम, पेट और सीने की मांसपेशियों में खिंचाव महसूस होता है, जिसके कारण इन अंगों का
वर्कआउट हो जाता है। कुछ लोगों को थ्रेडिंग या यूं कहे कि सिलाई करते वक्त उसके बाद भी छींक आती है। दरअसल गोहे के ठीक नीचे जो नसें होती है वह श्वसन नली से जुड़ी होती है। इसी नली से जुड़ी कोई और भी गतिविधियां छींक के रूप में इस नस पर प्रतिक्रिया करती है। आशा करते हैं आपको यह हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। ऐसी ही रोचक जानकारी और ज्ञान की बातें जानने के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।